आज हम ये सीखेंगे कि किस तरीके से जो नॉर्मल कीबोर्ड होता है ना, उसको हम मैकेनिकल कीबोर्ड की जो साउंड है ना, वो साउंड इफेक्ट हम इसमें भी ला सकते हैं। ठीक है? उसके लिए हमें एक सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल करना है। तो उसके बाद कोई भी नॉर्मल कीबोर्ड हो, चाहे आपके पास लैपटॉप हो, आप नॉर्मल कीबोर्ड हो, जब भी आप की प्रेस करोगे तो एक अलग एक साउंड आएगा। जो मैकेनिकल कीबोर्ड में की प्रेस करने के टाइम पे साउंड आता है, सेम एज़ वो नॉर्मल कीबोर्ड में भी आ जाएगा। ठीक है ना? तो उसके लिए हमें एक सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल करना है। तो उस सॉफ्टवेयर का नाम है मैक वाइब। उस सॉफ्टवेयर का नाम है मैक वाइब। तो यहाँ पर हम इस लिंक पे क्लिक करेंगे। ठीक है ना? तो यहाँ पे सबसे पहले जो मैक वाइब है, इस पे यहाँ पे आपको क्लिक करना है। ठीक है? तो यहाँ पे उसके बाद डाउनलोड्स पे जाना है। डाउनलोड्स पे जाने क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा विंडोज़ का। ठीक है ना? जो भी विंडोज़ सेटअप आपके कंप्यूटर में, उस हिसाब से आपको यहाँ पे सेटअप डाउनलोड करना है। ठीक है ना? मैं यहाँ पे विंडोज़ का सेटअप डाउनलोड कर रहा हूँ। मैंने यहाँ पे क्लिक किया है। अब इसका जो सेटअप है ना, वो डाउनलोड हो जाएगा। इसका सेटअप जो है ना, यहाँ पे डाउनलोड हो गया। ठीक है ना? इसको हम यहाँ पे ओपन करेंगे। इसका सेटअप जो है वो डाउनलोड हो गया है। अब वो यहाँ पे ओपन हो गया है। इसको हम इंस्टॉल करेंगे अब। एनीवन यूजेस दिस कंप्यूटर। उसके बाद नेक्स्ट। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद इसको हम डायरेक्ट इंस्टॉल करेंगे। अब जब भी हम की प्रेस करेंगे कीबोर्ड से, तो एक जो मैकेनिकल कीबोर्ड की जो साउंड है, वो साउंड इफेक्ट नॉर्मल कीबोर्ड में भी आ जाता है। अब ये इंस्टॉल हो रहा है, देन फिनिश। तो यहाँ पे हम साउंड इफेक्ट सेट करेंगे। अब देखिए, मैं यहाँ पे की प्रेस कर रहा हूँ, पहले ये साउंड इफेक्ट नहीं आ रहा है। अब जो भी हम टाइप करेंगे, तो उसका ये जो है ना, यहाँ पे मैकेनिकल कीबोर्ड की तरह वो ये साउंड आ रहा है। कोई भी की प्रेस करेंगे, ये देखिए इस तरीके से आप नॉर्मल कीबोर्ड में भी मैकेनिकल जो साउंड इफेक्ट है वो आप ला सकते हो, चाहे वो आपका लैपटॉप हो या नॉर्मल कोई भी कीबोर्ड हो, इस तरीके से।